كل دم ربنا فزاد من ربنا ولا هم زاد من دم كان يكسب من رزق إلى أهل نفسه الله ما نفسه ما كان يشعر صدق الله العظيم يا الله يا میرے پاک پروردگار میرے بچوں پہ اپنی رحمت کرنا میرے بچوں کو نیکی کی راہ دکھا تو بڑا غفور و رحیم ہے میرے مالک رحم کا کرم کا رابعہ جی امی بیٹا یہ بلال اٹھ گیا اس نے نماز پڑھی کہ نہیں نہیں امی بھائی تو پھر سو گیا تھا حد ہوگی پتہ نہیں یہ لڑکا کب سترے گا جاؤ اسے جا کے اٹھاؤ اور اس کو کہو کہ تیار ہو جائے میں ناشتہ تیار کرتی ہوں امی آج حلوا پوڑی کھلا دیں اچھا چلو کھلا دیں گے لیکن پہلے جا کے بلال کو اٹھاؤ اور اس سے کہو کہ جا کے لے کے آئے بازار سے لو یو مام یو آر سویٹ ارے باپ میں ابھی بھائی کو اٹھا کے آتی ہوں ٹھیک ہے اللہ اکبر یا اللہ خیر کروں کروں میرے مولا انسان دنیا میں کھانے کے لیے نہیں آیا بس تو اور کس لیے آیا ہے یونیورسٹی جانے کے لیے بھی آیا ہے دیر ہو رہی ہے یار بھائی ابھی تو بہت ٹائم ہے کہیں مجھے یونیورسٹی چھوڑنے کے بعد بھابھی سے تو نہیں ملنے جانا تبھی تو جلدی جلدی چار پوڑیاں کھا لی اور میری ایک بھی ختم نہیں ہوئی ماشاء اللہ کہتے ہیں میں بائک نکال رہا ہوں جلدی سے آ جاؤ دیر بہت ہو چکی ہے ٹھیک ہے بھائی اوکے بھائی جان اللہ حافظ اللہ حافظ بھائی رابعہ جمی اب دلہن بنا کر لے ہی آنا چاہیے تمہاری بھابھی کو سیرنج لگنے سے بھی پھیلتا ہے وہ کھانا خراب واہ توبہ آج کے بعد سب لڑکے ہمارا بہن سب لڑکے ہمارے بھائی توبہ آج کے بعد کوئی غلط کام نہیں کرے گا السلام علیکم وعلیکم السلام توبہ توبہ خیریت تو ہے خان صاحب کیا ہو گیا ہے خیریت میں یہ دیکھ یار چپ کر جاؤ ایک منٹ ہلو کیسے ہو بالکل ٹھیک تم کیسے ہو بہت خوش ہاں بھائی آلویز بی ہیپی پتا ہے بابا کو پپو کا فون آیا تھا کون سی والی ارے بھائی تمہاری امی کی بات کر رہی ہوں اچھا تو میں امی جان سے کہوں گا کہ ماموں جان کو روز فون کیا کریں بلکہ صبح دوپہر شام فون کیا کریں کیونکہ تمہاری خوشی سے بڑھ کر مجھے کوئی اور خوشی ہو ہی نہیں سکتی پوری بات تو سنو آج شام 4 بجے کل والی جگہ پر ملتے ہیں میں تمہیں خوشخبری سنانا چاہتی ہوں کہیں وہ اچھا بس بھول مت جانا آج شام 4 بجے اوکے یار بڑا ہی مزہ اچھا میرے بھائی بات سن کے کان جلدی سے یار 3 آئس کریم لیا پلیز ہم بھابھی کی وجہ سے جا رہے ہیں ورنہ ہم تمہارا ملازم نہیں میرا دوست تو ہے نا یار پلیز لے یار ہاں یہ تو ہے چلو ٹھیک ہے ہمارا آئس کریم لانے تک تم ہمارا بھابھی سے باتیں کرو ہم ابھی آئے اچھا میری بات سنو جلدی نہ آ جانا
तुमने हमको समझ क्या रखा है? अच्छा दोस्त यारा। तुम्हारा दोस्त है इंटरेस्टिंग और सादा, इसीलिए तो दोस्त है। अच्छा आप खुशखबरी तो बता दो। ओ यार, तुम्हारी अम्मी और मेरे पापा ने हमारी शादी का सीन ऑन कर दिया है। रियली? हेलो हेलो जाना, हमारा जाना कैसे? ये तुम्हारे साथ लड़की क्या करता? बात को समझा करो जाना। फिर तुमने जाना कहा? फिर जाना, तुम्हें शर्म नहीं आती? और बेगम का नाम है? ओह सॉरी। है? हेलो। जा ना। हमने तुमसे शादी किया, तुमने हमको धोखा दिया। हम तुम्हारा इंतजार करती और तुम उधर प्यार करती। मारा बात तो सुनो जाना। कौन जाना? मर गई जाना। अब तुम्हारा बेवफाई में हम नहीं खाएगा खाना, और ना ही अब तुमने हमको मनाना, और ना ही हमने है तुमको बुलाना। मारा जी। वो केके खान का एक्सीडेंट हो क्या? डॉक्टर क्या हुआ इसे? अब कैसी तबीयत है इसकी? इनको ओ नेगेटिव ब्लड की जरूरत है, उसका फौरन अरेंज करें। ओ नेगेटिव? तो मेरा भी ओ नेगेटिव ही है। मैं 2 मिनट में आता हूँ, प्लीज आप ख्याल रखिएगा। यार अच्छा हुआ तुम आ गई हो, इसकी तबीयत बहुत खराब है। डॉक्टर कह रहे हैं ओ नेगेटिव ब्लड जल्दी से अरेंज करें। बिलाल वो तो तुम्हारा भी है। हाँ मेरा भी है, मैं गया था लेबोरेटरी टेस्ट कराने के लिए। लेकिन वो लोग कहने लगे आप VCT सेंटर चले जाएं।
अम्मी क्या हो गया है, संभाले खुद को। अगर आप भी हिम्मत हार गई तो हम क्या करेंगे। और वैसे भी भाभी हमारा बता तो रही थी कि भाई को एड्स नहीं है, ये एक वायरस है, इस पे कंट्रोल किया जा सकता है। अम्मी भाई को कुछ नहीं होगा, अल्लाह सब ठीक कर देगा। भाई उठे भाई, क्या हालत बना लिया भाई आपने, खुद को संभालें भाई, क्यों खुद को मौत के मुंह में धकेल रहे हैं। उठे भाई, अब आपने घर पे भी सिगरेट पीना शुरू कर दिए। आप जानते हैं आपकी इस हालत की वजह से अम्मी को कितना सदमा हुआ है। भाई उठे भाई। यार क्या है सोनत। भाई मुझे यूनिवर्सिटी के लिए देर हो रही है, उठें। सॉरी यार, चलो यार तैयार तो हो जाए। अब ऑल राइट, चलो तो। कम से कम मुंह हाथ ही धो लें। उठो यार, मत छोड़ो। चलो। सलामुअलैकुम भाभी। तुमसे एक काम था मुझे। हाँ बोलो। हमारा जान भी हाजिर है बाबू। पता नहीं बिलाल इस वक्त अपने आप को मौत के मुंह में धकेल रहा है। अच्छा, इतना डिसहार्ट हो गया कि उसे अपनी फिक्र ही नहीं है। वो बीमार है नहीं, मगर ऐसा लगता है कि वो बहुत ज्यादा बीमार है जी। हाँ। पर समझता ही नहीं है, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। प्लीज तुम उससे कॉन्टेक्ट करो। करता हूँ। हाँ तुम फोन रखो, मैं करता हूँ। तुम मेरा फोन भी अटेंड नहीं कर रहे, आखिर तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो। काइंडली हमारा मुझे अकेला छोड़ दो प्लीज। बिलाल हमने साथ जीने मरने की कस्में खाई हैं, मैं आपको अकेला कैसे छोड़ सकती हूँ। नो डाउट अमारा, तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। खुदा के लिए तुम अपना कोई और हमसफर चूज कर लो, तुम्हारे बाबा भी यही चाहते हैं। मगर प्लीज हमारा प्लीज, चली जाओ यहां से, मुझे अकेला छोड़ दो। बाबा आप एक डॉक्टर हैं, आप ये अच्छी तरीके से समझते हैं कि HIV पॉजिटिव इंसान एक भरपूर जिंदगी गुजार सकता है। कोई भी बाप यह नहीं चाहेगा कि उसकी बेटी एक ऐसे इंसान से शादी करे जिसके किरदार पर पूरा मुआशरा उंगलियां उठाता हूँ। बाबा बिलाल की नहीं बल्कि पूरी इंसानियत की तौहीन कर रहे हैं। ये मत भूलो कि तुम अपने बाप से बात कर रही हो। मैं इस वक्त अपने बाप से नहीं, एक डॉक्टर से बात कर रही हूँ जो अपने पेशे से हट चुके हैं। मारा? हाँ हाँ मारे, लेकिन आप जानते हैं कि सच्चाई इसके बिल्कुल बरक्स है, और मैं सच्चाई का दामन नहीं छोड़ूंगी, चाहे आप मेरी जान ले लें। मेरा बच्चा, खाले खाले। बिलाल बेटा दरवाजा खोलो।
देखो तो कौन आया। मेरा बेटा, तुम्हारी ये हालत मेरी वजह से हुई है। मैं एक बेटी का बाप बन गया था और फर्ज से हट गया था। लोगों को मैं बताता हूँ, जो HIV पॉजिटिव है उसे एड्स नहीं है। जो HIV के साथ जिंदगी गुजार रहा है उसे नफरत ना करें, और वो मैंने की। इस वायरस के साथ भी जिंदगी भरपूर गुजारी जा सकती है, इसकी मुखालफत भी मैंने की। मैं तुम्हारा और अपनी बेटी का मुजरिम हूं, जिसकी मैं तलाफी करने आया हूं। जीवन खुशबू है, उजली सुबह है, मेरा जीना है तेरे लिए, बस तेरे लिए। मेरा जीना है तेरे लिए, बस तेरे लिए। मामू जान ने शादी के लिए हाँ क्या की, मैं HIV की ट्रीटमेंट पर रजामंद हो गया। मेरी बीवी और मेरा बच्चा दोनों HIV नेगेटिव है। मैं HIV और अपनी फैमिली के साथ भरपूर और सेहतमंद जिंदगी गुजार रहा। कसी से तेरी कलियां महके, फूलों पे पड़े शबनम जैसे, पानी में लहरों जैसी हो तू, मैं क्यों ना तुझे चाहूं। से तेरी कलियां महके, फूलों पे तड़े शबनम जैसे, पानी में लहरों जैसी हो तो, मैं क्यों ना तुझे चाहूं। मेरा जीना है तेरे लिए, बस तेरे लिए। मेरा जीना है तेरे लिए, बस तेरे जीना है।